नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एजू टारगेट के अंदर। अगेन हम एक नया वीडियो लेकर आए हैं आप सभी दोस्तों के लिए, आप सभी की डिमांड पर। राजस्थान एलडीसी 2018 का जो फेज़ सेकंड होने वाला है, तो उसमें क्या स्ट्रेटेजी रहेगी आपकी तैयारी की, कैसे आप तैयारी करेंगे और किस तरीके से उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप स्कोर कर सकते हैं। इस चीज़ को अच्छे से जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, ताकि आपको इस का जो ये एग्ज़ाम है, जो कि टाइपिंग टेस्ट के नाम से जाना जाता है, जो कि फेज़ सेकंड है राजस्थान एलडीसी 2018 का। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें आप किस तरीके से तैयारी करेंगे ये मैं आपको डिस्कस में डिटेल में बताऊंगा, और क्या क्या इसमें आपके लिए परेशानियां आ सकती है, किस तरीके से आपको उसको सॉल्व आउट करनी है। ओके फ्रेंड्स, तो अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले इसमें थोड़ी आपकी जो विज्ञप्ति यानी कि आपके जो नोटिफिकेशन था उसमें आपके लिए फेज़ सेकंड के बारे में क्या क्या बता रखा था। सबसे पहले उसको देखते हैं। उसमें आपको बता रखा था कि कंप्यूटर में हिंदी में टाइपिंग होगी और कंप्यूटर में अंग्रेजी में टाइपिंग होगी। ओके फ्रेंड्स, अगर अपन हिंदी में टाइपिंग की बात करते हैं तो उसमें गति परीक्षा होगी सबसे पहले आपकी, और सेकंड होगा वो होगा दक्षता परीक्षा। दोनों ही 10-10 मिनट की होगी। दोनों के ही मार्क्स जो होंगे वो आपके 25-25 मार्क्स ईच होंगे। अगर गति परीक्षा की बात करते हैं इंग्लिश की, तो मैं आपको डिटेल में अभी आगे बताऊंगा, और दक्षता परीक्षा के बारे में भी मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा। अगर कंप्यूटर पर अंग्रेजी में टाइपिंग की यानी टंकण टंकण यानी टाइपिंग की बात करते हैं, तो वो भी गति परीक्षा होगी, उसकी भी वो भी आपकी 10 मिनट की होगी, जिसके 25 मार्क्स होंगे। और दक्षता परीक्षा होगी जो कि 10 मिनट की होगी, आपकी 25 मार्क्स की। ओके फ्रेंड्स, इस तरीके से आपके जो मार्क्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करे गए हैं। अगर अपन बात करते हैं निशक्त व्यक्तियों को उनके द्वारा फेज़ 1 में प्राप्त औसत अंक दिए जाएंगे। यानी कि जैसे निशक्त यानी जो लिखने में असमर्थ है, यानी टाइपिंग जो नहीं कर सकते, तो वो भी बैठे होंगे। फिजिकली हैंडीकैप्ड जिन्हें अपन कहते हैं, तो वो भी बैठे होंगे। तो उनके लिए मैं बता दूं कि जो जितने नंबर उनके फेज़ फर्स्ट में आएंगे, उसी के हिसाब से एवरेज मार्क्स करके आपको फेज़ सेकंड में मार्क्स दिए जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, यह आपको कह रखा है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि राजस्थान एलडीसी 2018 का जो पेपर होने वाला है, जो फेज़ 1 के एग्ज़ाम रेगुलरली हर संडे टू संडे एग्ज़ाम हो रहे हैं। अभी तक 2 एग्ज़ाम हो चुके हैं। तो इसके बिहाफ पे मैंने आपको कट ऑफ भी दिखाई थी कि कितनी जा सकती है, जो कि मिनिमम मार्क्स जो आपके थे वो थे 40%। पेपर 1 और पेपर 2 दोनों में आपको लेकर आने थे, जो कि मैंने आपको कट ऑफ के अंदर बताया था। तो आपको जो ऑन एन एवरेज जो आपकी सिलेक्शन के लिए कट ऑफ, तो हालांकि हो सकता है 48-45% आपकी चले जाए, लेकिन आपको सिलेक्शन के लिए एटलीस्ट 50 से 60% का स्कोर करना ज़रूरी था। यानी कि 150 मार्क्स भी अगर जिस बंदे के आ रहे हैं, यानी कि 100 टू 150 यानी कि 100 टू 120 मार्क्स भी जिसके पेपर 1 और पेपर 2 को मिलाकर आ रहे हैं, तो उसके भी चांसेस बन जाते हैं आने वाले एग्ज़ाम को पास करने के लिए। लेकिन अगर आपको डेफिनेटली पास ही करना है, पेपर को अच्छे लेवल से क्रैक करना है पेपर को, तो आपको फेज़ सेकंड यानी कि टाइपिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करने वाला है आपको पास कराने के लिए, या फिर कह सकते हैं आपको रैंक डिसाइड करने के लिए। क्योंकि इसमें आरपीएससी, सेक्रेटरीट और जो ये अपने होती है कौन सी हाँ, ये जो आरएसएमडी होती है, अधीनस्थ सेवा, उसके अंदर अलग अलग कट ऑफ जाती है। तो उसमें आपको जो रैंकिंग के हिसाब से आपको कट ऑफ डिसाइड होती है। ओके फ्रेंड्स, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं फॉर इंग्लिश टाइपिंग एंड कंप्यूटर। टाइपिंग के अंदर आपके एक तो इंग्लिश टाइपिंग होगी, अब एक आपकी हिंदी टाइपिंग होगी। सबसे पहले मैं इंग्लिश टाइपिंग के बारे में बात करता हूँ। तो उसमें जो टोटल पैराग्राफ वर्ड्स यानी 500 वर्ड्स का आपके पास में पैराग्राफ होगा। हो सकता है आपके पास में लाइन वाइज लाइन हर एक, जैसे आप एक लाइन लिख लेंगे तो नेक्स्ट लाइन आपके पास में आ जाएगी, अगेन आप एक लाइन लिख लेंगे तो आपके पास में एक और लाइन आ जाएगी। इस तरीके से भी आपको दिया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें 500 वर्ड्स आपको टोटल लिखना है। 500 वर्ड्स, नॉट लेटर। लेटर बोलते हैं ए बी सी डी ई एफ, इनको लेटर्स बोलते हैं। इनको मिला करके जो एक वर्ड बनता है, जो कि 5 लेटर से मिल करके एक वर्ड माना जाएगा इसके अंदर। तो जब आप 500 वर्ड्स लिख देंगे तो आपको 25 मार्क्स आपको दे दिए जाएंगे। इसमें आपके जो टोटल मार्क्स होंगे ये 25 प्लस 25, यानी कि 25 मार्क्स तो आपके होंगे किसके, स्पीड के। यानी अगर आपने 500 में से 500 वर्ड एक्यूरेट लिख दिए अगर इंग्लिश में, जो आपके दे रखे हैं स्क्रीन पे जो दे रखे होंगे, अगर 10 मिनट्स में आपने 500 वर्ड्स लिख दिए तो आपके 25 मार्क्स कन्फर्म हो जाते हैं। अगर आपने 20 अगर आपने, एक तो होता है अपने क्या बोलते हैं स्पीड, और एक होती है आपके पास में एक्यूरेसी। जैसे कि मैंने बताया था इसके अंदर क्या है,
गति परीक्षा 10 मिनट की होगी जिसमें आपको 25 मार्क्स मिल जाएंगे। दक्षता परीक्षा परीक्षा यानी कि एक्यूरेसी टेस्ट भी होगा, वो भी 10 मिनट्स का होगा, उसमें भी आपको 25 मार्क्स दिए जाएंगे। तो आपके पास में 25 + 25 स्कोर होता है इसी तरीके से, जो कि आपका 10 मिनट्स में आपको हर एक परीक्षा क्लियर करनी है, यानी कि 10 मिनट्स ईच, हर एक 10 मिनट्स इसके लिए, 10 मिनट ही इसके लिए। आपको अगर मैं बात करता हूँ मिनिमम रिक्वायर्ड मार्क्स कितने लेकर आने हैं, जैसे कि इन दोनों परीक्षा में आपको 9 मार्क्स लाने कंपलसरी हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर आपके यानी कि 36% मार्क्स, मैं ऐसे नहीं बोल रहा पर्टिकुलरली 25 में से ही 9 लाएं, लेकिन 100 मार्क्स यानी कि इंग्लिश प्लस हिंदी 50 मार्क्स आपके जो होंगे, 50 मार्क्स आपके इंग्लिश के होंगे प्लस 50 मार्क्स ही आपके हिंदी के होते हैं। इनमें से टोटल 100 मार्क्स का हो गया आपका पेपर, तो इसमें आपको 36% यानी कि 36 मार्क्स लाना कंपलसरी है। ओके फ्रेंड्स, 36 मार्क्स लाना आपके लिए कंपलसरी है, तो उस हिसाब से मैंने डिवाइड कर दिया 9 + 9 यानी 18 मार्क्स को तो आपको इंग्लिश में लाने ही पड़ेंगे। ये जस्ट आपके मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स हैं, अगर आपके इससे भी कम आए तो आपको फेल कर दिया जाएगा। चाहे आप 200 में से पेपर 1 + पेपर 2 दोनों मिलाकर अगर आप 200 में से 190 मार्क्स भी लिया है तो भी आपको फेल कर दिया जाएगा फ्रेंड्स, अगर आपने इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स अगर नहीं लाए हो तो। अगर मैं बात करता हूँ तो 18 मार्क्स आपको कम से कम लेकर आने हैं, लेकिन 18 मार्क्स से आपका कुछ होने वाला नहीं है। तो ऑफकोर्स आपको अच्छी प्रैक्टिस करके इन 25 + 25 दोनों में अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, ताकि आने वाला जो आपका कंबाइन जो मेरिट निकलेगी उसमें आपको फ़ायदा मिल सके। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगर बात करते हैं, अगर आपने 500 वर्ड में से अगर 100 वर्ड्स भी लिख लेते हो तो आपको 5 मार्क्स इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट है। अगर जैसे 100 वर्ड्स आप कंप्लीट कर लोगे आपके 5 मार्क्स मिल जाएंगे। 200 वर्ड्स अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो आपको 10 मार्क्स जो कि मिनिमम है, जो आपको लेकर ही आने हैं, यानी 9 मार्क्स लाने हैं, तो 10 मार्क्स आपको 200 वर्ड्स में मिल जाएंगे। अगर आप 500 वर्ड्स लिख लेते हो तो आपको 25 में से 25 पूरे मार्क्स दे दिए जाएंगे। और अगर आपको 25 में से 25 मार्क्स अगर पूरे चाहिए तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो कितनी होनी चाहिए फ्रेंड्स, वो होनी चाहिए आपकी 50 वर्ड्स पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। ये मैक्सिमम टाइपिंग स्पीड की बात कर रहा हूँ। हो सकता है आप थोड़े बहुत घबरा जाते हो एग्ज़ाम में, तो आप अपनी एक्यूरेसी उसी हिसाब से बना के पहले से चलिएगा। आप अपना टारगेट बना के अभी से रख लीजिए, क्योंकि अभी आपके पास में अभी एग्ज़ाम डेट जो टाइपिंग की है वो अनाउंस नहीं हुई है, क्योंकि 1 महीना तो अभी अपना ये एग्ज़ाम जो फेज़ 1 है उसका चल रहा है, और 1 महीना आपको बाद में लगेगा। तो कम से कम आपके पास में 2 महीने बचे, तो आप आराम से 50 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड के पास में आप पहुंचने की कोशिश करिए। ओके फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा आप जितनी प्रैक्टिस करोगे आप डेफिनेटली उसके पास में जाओगे। और अगर मिनिमम टाइपिंग स्पीड की बात करते हैं तो 18 वर्ड्स पर मिनट जो कि आपको चाहिए मिनिमम, आपको 9 मार्क्स लाने के लिए 25 में से। ओके फ्रेंड्स, जो कि मिनिमम क्वालिफिकेशन है। 5 लेटर्स यानी 5 करेक्टर, ABCD जिस तरीके के करेक्टर होते हैं, इस तरीके का अगर 5 करेक्टर्स आप लिखते हो तो उसको आपका एक वर्ड माना जाएगा। ओके फ्रेंड्स, ये होता है। अगर मैं फ़ॉन्ट साइज़ की बात करता हूँ तो आपकी जो स्टैंडर्ड फ़ॉन्ट साइज़ जो होती है, जो आपके RPSC LDC यानी राजस्थान LDC की जो 2018 की भर्तियाँ हुई थी, 2013 के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, उन्होंने कैलिब्री यानी जो आपकी इंग्लिश फ़ॉन्ट होगी वो कौन सी होगी, कैलिब्री होगी फ्रेंड्स। ओके, कौन सी होगी, कैलिब्री होगी। इसी को ही आपका स्टैंडर्ड फ़ॉन्ट माना जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं हिंदी टाइपिंग ऑन कंप्यूटर, हिंदी टाइपिंग ऑन कंप्यूटर, तो इसमें आपको इंग्लिश में तो 500 वर्ड्स दे रखे थे, इसमें आपको कितने करने हैं टाइप, 400 वर्ड्स। एक पैराग्राफ होगा 400 वर्ड्स का, उसको आपको पूरे टाइप करना है। तो जो आपको टोटल मिनट मिलेगा वो भी इसमें 10 मिनट्स मिलेगा, जैसे इंग्लिश में मिला था 10 मिनट्स एक्यूरेसी के लिए, 10 मिनट्स स्पीड के, दोनों के लिए आपके 10 मिनट्स। मैक्सिमम मार्क्स जो आपके हैं वो 25 + 25 50 मार्क्स हैं हिंदी के भी। मिनिमम मार्क्स भी आपको 9 + 9 मार्क्स लेकर आने हैं कम से कम। ये तो कम से कम है, हो सकता है आपकी हिंदी में हो सकता है आपकी एक्यूरेसी अच्छी ना हो, लेकिन बाकी इंग्लिश की एक्यूरेसी, इंग्लिश की वो अच्छी हो तो आप ओवरऑल अच्छा स्कोर कर सकें। तो इस तरीके से मिनिमम तो आपको 9 लाने ही लाने हैं। इसमें अगर अपन बात करते हैं 80 वर्ड्स की, तो आपको 5 मार्क्स दे देगा। अगर 160 वर्ड्स आप कंप्लीट कर लेते हो तो आपको 10 मार्क्स मिल जाएंगे, और अगर आप 400 में से 400 वर्ड्स कंप्लीट कर लेते हो तो आपको 25 मार्क्स मिल जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, अगर अपन मैक्सिमम स्पीड की बात करते हैं तो इसमें 40 वर्ड्स पर मिनट अगर आप अपनी स्पीड मेंटेन कर लेते हो एग्जाम में बैठने से पहले, तो डेफिनेटली आप 25 मार्क्स यानी 400 वर्ड्स को करेक्ट कर सकते हो। अगर आप बात करते हैं मिनिमम स्पीड की, तो वो 14.14 वर्ड्स आपको रखनी पड़ेगी ताकि 9 मार्क्स आपके आ सकें। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट अपन बात करते हैं हाउ टू क्रैक टाइपिंग टेस्ट। आपको टाइपिंग टेस्ट किस तरीके से क्रैक करना है,
जैसे कि मैंने आपको बताया कि कम से कम आपके पास में 2 महीने का समय है, हो सकता है आपके 3 महीने में भी हो जाए एग्ज़ाम। तो आपके पास में अपन मान के चलते हैं 2 महीने हैं आपके पास में आपकी प्रैक्टिस के लिए। आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो फ्रेंड्स, आप कहाँ से स्टार्ट कर रहे हो? जीरो से। अभी तक आपने कभी नहीं स्टार्ट करी। तो अगर आपके पास में खुद का पर्सनल कंप्यूटर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो एक ख़रीद लीजिए। कुछ नहीं आता, 5 से 10 हज़ार में कंप्यूटर आता है फ्रेंड्स। और अगर नहीं मिल रहा आपको, आपके पास में इतना एफर्ट नहीं कर सकते आप, कोई दोस्त का होगा। इसमें आप लैपटॉप का यूज़ मत लीजिएगा, इसमें आप किसी अन्य चीज़ का यूज़ ना लेकर के आप इसमें पर्टिकुलर जो अपना डेस्कटॉप वाला कंप्यूटर आता है ना, जो डब्बा जिसे अपन बोलते हैं, और जो की आती है उसका ही यूज़ लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, जो कीबोर्ड होता है उसका बहुत ज़्यादा यूज़ लीजिएगा, जिसमें आपको 90 प्लस मार्क्स आप इजीली गेन अप कर सकते हैं। 90 प्लस मार्क्स की मैं बात करता हूँ, 100 आउट ऑफ कितने फ्रेंड्स? आउट ऑफ 100 मार्क्स में से आप 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं अगर आप 2 मंथ्स तक रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं। हो सकता है किसी की टाइपिंग कभी करी नहीं हो, तो आप एक बार, इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप एक बार टाइपिंग के लिए कोचिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स, जिन्होंने आज तक नहीं करी है। और जिनको थोड़ी बहुत भी अगर आती है, एक्सेल पे जो क्योंकि आपकी जो एक्यूरेसी जो टेस्ट होगा वो आपके एक्सेल सीट पे होता है फ्रेंड्स। हो सकता है किसी को एक्सेल सीट पे काम करना ना आता हो, इसीलिए वो एक बार वहाँ पर जा करके सीख लीजिएगा। हो सकता है किसी को टाइपिंग मतलब कि वर्ड फाइल के अंदर आपकी टाइपिंग होगी, हो सकता है किसी को टाइपिंग करना ना आता हो। तो कोचिंग आपको इसी चीज़ की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है कि आपको फास्ट रेट से जल्दी किसी चीज़ को गेन अप करवाने की कोशिश करता है। लेकिन अगर आपने पहले टाइपिंग कर रखी है कभी, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं कोचिंग्स की। आप डेली प्रैक्टिस कर लीजिए। इंग्लिश टाइपिंग की आप डेली प्रैक्टिस करिए 2 से 3 घंटे, और हिंदी टाइपिंग की डेली प्रैक्टिस कर लीजिएगा 3 आवर्स मिनिमम, क्योंकि 3 आवर हिंदी में थोड़ा अपन को ज़्यादा समय लगता है टाइपिंग सीखने में। ओके फ्रेंड्स, इसलिए हिंदी में थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा इन कंपेयर टू इंग्लिश। तो इस तरीके से आप अगर डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपका डेफिनेटली 2 मंथ्स के अंदर 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगेन मैं बात कर लूँ, कंप्यूटर में हिंदी में टाइपिंग गति परीक्षा 10 मिनट की होगी, 25 मार्क्स की। दक्षता परीक्षा 10 मिनट की होगी, 25 मार्क्स की। कंप्यूटर पर अंग्रेजी जो टाइपिंग होगी वो होगी 10 मिनट्स में 25 मार्क्स की। इसी तरीके से इसकी आपकी एक्यूरेसी भी 10 मिनट्स में 25 मार्क्स की होगी। इसमें आपको दे रखा है फेज़ 1 के अंदर 40% मार्क्स आपको लाना कंपलसरी है ताकि आप बैठ सकें फेज़ सेकंड के अंदर, और फेज़ सेकंड के अंदर 36% मार्क्स एटलीस्ट लाना है ताकि आपकी मेरिट में नंबर आपका आ सके। अगर आप 36% यानी 100 में से अगर आप 36 मार्क्स लाने में असमर्थ होते हैं तो आपको मेरिट में काउंट नहीं किया जाएगा, चाहे आपके 200 में से 200 ही क्यों ना आ रहे हो फेज़ 1 में। ओके फ्रेंड्स, इसलिए आपको ध्यान से फेज़ सेकंड के लिए प्रिपरेशन करनी है। और ये आपके एक्यूरेसी टेस्ट का मैं बारे में बता रहा हूँ। इसमें कुछ इस तरीके से आपके एक्सेल सीट बनी हुई होगी जिसमें आपके नाम लिखने होंगे। आपको एक साइड में कुछ रोल नंबर भी हो सकता है या फिर कुछ डिजिट्स हो सकती है जिसको आपको करना होगा। नीचे आपको प्रोवाइड फार्मूला ऑफ सम का फार्मूला आपको प्रोवाइड करना होगा, और एवरेज का मतलब कि मैक्सिमम सम का फार्मूला आपको प्रोवाइड करना होगा, और एवरेज का फार्मूला। ये चीज़ आपको थोड़ी सीखने की है, हो सकता है आपको अगर नहीं आती हो तो एक बार आप इसका लेक्चर मैं जल्द ही आपके लिए डाल दूंगा ताकि उसमें आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत ना हो। ओके फ्रेंड्स, जो इस वीडियो पे सबसे पहले देख रहे हैं, जिन्होंने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले बेहतरीन वीडियोज़ आपके पास में सबसे पहले पहुँच सकें। अब अपन बात करते हैं आपको कितने मार्क्स कम से कम लेकर आने हैं जैसे कि आप मेरिट में आ सके। अगर मैं बात करता हूँ 2013 की जो राजस्थान LDC वैकेंसीज़ आई थी, उसमें आपके पास में वैकेंसीज़ थी ऑन एन एवरेज 6000 अपन मान सकते हैं, यानी 5952 टोटल कैंडिडेट्स फाइनली इन्होंने सेलेक्ट कर लिए थे। तो उसमें जनरल की जो कट ऑफ गई थी वो RPSC की 220 मार्क्स गई थी। ओके फ्रेंड्स, ये कितने में से? 300 मार्क्स में से, जिसमें से आपके 200 मार्क्स फेज़ 1 के होते हैं, 100 मार्क्स आपके फेज़ 2 यानी टाइपिंग के होते हैं। अगर आपके 220.7, ये जनरल की बात करता हूँ मैं, सब में अभी जनरल की बात करता चलूँगा, बाकी आप खुद अपनी देख लीजिए। जनरल में अगर किसी के 220.17 मार्क्स हैं तो वो पास कर जाएगा। इस बार जो वैकेंसीज है फ्रेंड वो कितनी है? 11,000, डेफिनेटली डबल हो गई। तो आपका सेलेक्ट, जायज़ सी बात है, 220 अगर आपकी गई थी पहले कट ऑफ, अगर आपका पेपर का लेवल जो है वो अगर सेम आ रहा है, अगर आपका पेपर का लेवल ज़्यादा डिफरेंस मेरे हिसाब से हुआ नहीं है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है पेपर लेवल में, अगर वही आ रहा है आपका, तो इस बार अगर आपकी कट ऑफ है वो इंक्रीज़ नहीं होगी। लोग सोच रहे हैं कंपटीशन बढ़ गया, 13 से लेकर के 18 में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया होगा, तो ऐसी बात नहीं है, कंपटीशन ज़्यादा नहीं बढ़ा होगा। डेफिनेटली जहाँ ये 220 की बात कर रहा हूँ मार्क्स, ये इसमें है सिर्फ,
किसमें, ये है आरपीएससी की कट ऑफ है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, अगर मैं बात करता हूँ सेक्रेटरीट की बात करता हूँ 223 मार्क्स है जनरल की, इसी तरीके से एससी की 200, एसटी की 187, ओबीसी की 220 है। और अगर अपन बात करते हैं आरपीएससी की तो 220 थी। अगर अपन सबऑर्डिनेट की बात करते हैं तो उसमें थोड़ी सी और कम गई थी। ओके फ्रेंड्स, इससे हल्की सी 194 के आसपास मार्क्स गई थी सबऑर्डिनेट की। तो इसी तरीके से मैं देख सकता हूँ, मान सकता हूँ कि इस बार जो अपनी कट ऑफ जाएगी वो कितनी जाएगी फ्रेंड्स, वो जाएगी 200 से नीचे नहीं जाने वाली, आप मान लीजिएगा। डेफिनेट है, हो सकता है कोई चांस में कि भाई 190 के आसपास भी चली जाए जनरल की किसी एक सर्विस के अंदर। ऐसा नहीं बोल रहा कि मैं आपको आरपीएससी की चली जाए, हो सकता है सब ऑर्डिनेट वगैरह की 190 के आसपास जनरल की कट ऑफ चली जाए, जनरल की बात कर रहा हूँ मैं फ़िलहाल अभी। और 190 से लेकर के आपकी 200 एंड अगेन वही 20 के आसपास आपकी जाएगी, किसकी, जो आपके सेक्रेटरीट वगैरह होगा ना जिसमें हाईएस्ट जाती है, वो हाईएस्ट जनरल की सेक्रेटरीट में जाती है डेफिनेटली, तो 220 के आसपास जाएगी। तो आप मान के चलिए आपको स्कोर किस हिसाब से करना है, फाइनल मेरिट के हिसाब से आपको स्कोर करना है। तो कम से कम आप 220 का अगर टारगेट लेकर चलते हैं तो आप डेफिनेटली सिलेक्ट हो जाएंगे। मैं मानता हूँ आप 220 का ही क्यों लेके चल रहे हो, आप 250 का टारगेट लेके चलिए, 250 का टारगेट लेके चलिए फ्रेंड्स, जिसमें से अगर आपने स्कोर कर लिया, मेरे पास में कई मेरे जो कट ऑफ की जो मैंने वीडियो डाली थी इससे पहले मेरे पास में बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट्स आए थे जिसमें मैक्सिममली 150 में से 150 से लेकर के ये मैं बात कर रहा हूँ 150 से लेकर के 160 या फिर 70 के आसपास मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आ चुके हैं कि सर इतने मेरे मार्क्स बन रहे हैं, या फिर मैं बोलना चाहूँ 150 भी नहीं, उन्होंने शायद इसका क्वेश्चंस बोला था, इतने मेरे क्वेश्चंस। तो मैं बात करना चाहूँ तो यानी अगर उनको मार्क्स में कन्वर्ट कर देता हूँ तो 100 से लेकर के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कितने मार्क्स, 100 से लेकर के 150 मार्क्स तक बहुत सारे स्टूडेंट्स थे जिनके मेरे पास में कमेंट आए थे कि सर हमारे 100 बन रहे हैं, यानी 150 क्वेश्चंस हमने करेक्ट किए हैं। कोई बोल रहा 160 किए हैं सर, 170 क्वेश्चंस हमने करेक्ट कर दिए आउट ऑफ 300, सर हमने 210 क्वेश्चंस करेक्ट किए हैं। तो मैं मान के चल रहा हूँ जिन्होंने 150 क्वेश्चन भी किए होंगे करेक्ट तो उसके 100 मार्क्स आ रहे हैं, और जिन्होंने उससे ज़्यादा किए हैं 150 से जैसे 200 वगैरह तो उनके 150। तो डेफिनेटली आपको स्कोर अगर आपका 100 है, मैं लोवेस्ट स्कोर की बात करता हूँ, 50% तो आपको कम से कम मार्क्स लेकर आने पड़ेंगे फ्रेंड्स अगर आपको ओवरऑल मेरिट के अंदर आना है। तो जिसके 100 में मार्क्स हैं वो अपना टारगेट लेके चल रही है कि आपको 95 प्लस का स्कोर करना है फ्रेंड्स, 95 भी नहीं तो 90 मान के ही चलिए, ताकि सबऑर्डिनेट तो आपको मिल ही सके कम से कम। और आप अपना 90 से 95 प्लस का आप टारगेट लेके चलिए, 95 का आप गारंटी है 95 का अगर आप टारगेट लेके चलते हैं तो आपका 90 इजीली गेन अप हो जाएगा फ्रेंड्स। और जिनका 150 है तो वो भी ज़्यादा लेजी मत हो जाइएगा, उनको भी मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स चाहे वो इंग्लिश टाइपिंग की हो चाहे हिंदी की हो, तो उनको भी कम से कम मार्क्स 3600 में से लेकर आने ही पड़ेंगे। अगर वो भी अगर अच्छा खासा स्कोर कर जाते हैं मोर देन 55 का तो डेफिनेटली फ्रेंड्स 55 से 60 मार्क्स का तो डेफिनेटली आपका स्कोर सेफर साइड में चले जाओगे आप 60 मार्क्स में ही। तो मैं जैसे कई सारे स्टूडेंट्स का फ्रेंड्स का मैसेज आ रहा था, सर हमारा अगर 80 प्लस अगर हम 100 में से ले आते हैं तो क्या हम सेफर साइड में, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कितना आपको लाना है, क्योंकि मैंने फाइनल कट ऑफ बता दी आपकी कितनी 220 के आसपास पिछले साल गई थी, तो इस बार भी ज़्यादा कम नहीं होगी। 190 से लेकर के आपकी 210 के बीच में ही आपकी कहीं कट ऑफ रहेगी, अलग अलग डिपार्टमेंट्स की अलग अलग रहेगी, क्योंकि इस बार थोड़ी वैकेंसीज ज़्यादा हैं तो डेफिनेटली कट ऑफ तो गिरनी है। ओके फ्रेंड्स, तो इसी तरीके से जिसको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि उनको भी पता चल सके कि किस तरीके से टाइपिंग की आपको प्रैक्टिस करनी है। और जो इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके पास में सबसे पहले हमारे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास में आ सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़ फ्रेंड।